समुद्री दुनिया से आई ऐसी रहस्यमयी आवाजें जिनकी सच्चाई वैज्ञानिक आज तक भी नहीं जान पाए हैं। पिछले कई सालों में ऐसे कई सबूत मिल चुके हैं जो रहस्यमयी जीवों की ओर इशारा करते हैं। इन सबूतों में से सबसे डरावनी समंदर की गहराइयों में से रिकॉर्ड की गई रहस्यमयी आवाजें हैं जिनकी पहेली आज भी कोई नहीं समझ सका। 5 मार्च 1997 समंदर से एक साउंड को रिकॉर्ड किया गया। इस साउंड ठीक उसी साल रिकॉर्ड किया गया जिस साल ब्लूप को सुना गया था, जिसे द ट्रेन नाम दिया गया, क्योंकि ये साउंड ठीक उसी तरह सुनाई दे रही थी जैसे कोई ट्रेन के पहिए पटरी पर दौड़ रहे हैं। वैज्ञानिक मानते हैं कि ये साउंड समुद्री सतह पर खिसक रहे किसी आइसबर्ग की है, पर कई लोग इसे गलत मानते हैं क्योंकि उनका ऐसा मानना है कि इस साउंड के पीछे कोई ऐसा जीव मौजूद है जो आइसबर्ग नीचे है।